तो भाई ये है एक बहुत ही ज़्यादा तूफ़ानी साइंस का गैजेट जो भाई हमने घर पे ही बनाया है बहुत ही सिंपल तरह से। देखना भाई। भाई हमने यहाँ पे क्या किया है कि एक पहले सीढ़ी ली, फिर उसके बाद में भाई दूसरी सीढ़ी इसके ऊपर से यहाँ पर कुछ इस तरह से कट करके दूसरी सीढ़ी यहाँ पर रख दी, और भाई उसके ऊपर से तीसरी सीढ़ी भी रख दी, और भाई उसके ऊपर से इस ग्लास को लगा दिया ताकि भाई इसकी जो आवाज़ इसके अंदर जाए, इसी के अंदर गूंजे और वो बाहर निकले तो एक अच्छी सुरीली आवाज़ लगे। देखो भाई।